Sir, I would like to welcome you all to the lecture come online session on the Google tools. And today we are going to discuss about three things related to the Google tools. Since we all know that there are various tools that Google has introduced during this pandemic time, especially, and which are very relevant for our online teaching and learning processes. So right now we are using Google Meet in our daily classrooms, so be it classrooms, and you are very much familiar of that particular tool. Apart from this, we are in continuous usage of Google Classroom also. So you people must be knowing about that, how to operate Google Classrooms, how we can submit our daily assignments over there, how can we can post the various notes over there as a teacher, and how it could be operated. So as you are very much aware that right now we are also giving you daily assignments in the form of Google Forms also. So apart from this, Google Classroom and Google Meet, we have to be very familiar with the other aspects of or other tools of Google's that are currently being used in online teaching and learning process. So today we will start with Google Forms. Google Forms, आप लोगों को सबको पता है कि हम लोग जब कोई सर्वे करते हैं तो फॉर्म्स का यूज करते हैं इन ऑर्डर टू कलेक्ट द इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू द पार्टिसिपेंट और द जो भी हमारे इसमें इन्वॉल्व होते हैं, जो भी हमारे पीपल होते हैं, जो हमारा सैंपल होते हैं, जिन पे हम कंडक्ट करना चाहते हैं अपना कोई भी कोई भी अगर हम सर्वे करना चाहते हैं तो उसके लिए we should use the Google Forms. And Google Forms के लिए आप लोगों को पता है कि किस तरीके से Google Forms को हम use कर रहे हैं. आप लोग अभी इसको as a student इसको use कर रहे हैं and you are submitting your daily responses of daily assignments in Google Forms. But now this particular session is just to make you people aware about that how we can create Google Forms online. Okay, so let's start. So first of all, as you can see here, that this is the Google page, and so let's start. So see, this is Google page. You all can see that this is Google page, and from these dots on the extreme right side, cursor दिख रहा है आप लोगों को सबको? Yes, ma'am. इस पे आप क्लिक करते हैं तो you will be able to see the different tools which are nowadays very much familiar. और ये सारे Google के tools हैं, because this is Google page, so Google आपको इतने सारे applications जो है वो provide करता है. So here we are going to open the Google Forms. I think इस पे अभी नहीं आ रहा है Google Forms, क्योंकि ज़्यादा use नहीं किया है, otherwise shortcut में आ जाता है. So we can directly open it from here also. Google Forms आप Google search bar पे अगर type करेंगे तो यहाँ से आप लोग इसको देखिए, फ्री ऑनलाइन सर्वेस फॉर पर्सनल यूज. सो यू हैव टू ऑप्ट फॉर पर्सनल यूज. वंस यू विल क्लिक ओवर हियर, यू विल बी एबल टू सी दैट देयर कुड बी डिफरेंट टूल्स दैट आर रिफ्लेक्टिंग ऑन द स्क्रीन. गूगल डॉक्स, गूगल शीट्स, गूगल स्लाइड्स एज वेल एज गूगल फॉर्म्स. सो दिस इज फॉर बिजनेस पर्पज, जी सूट. फॉर दिस वी हैव टू परचेज द जी सूट अकाउंट फ्रॉम गूगल एंड इट इज अ पेड वर्जन. सो वॉट वी कैन यूज फॉर फ्री इज दिस पर्सनल वर्जन. सो वी विल गो फॉर इट एंड वी विल हियर क्लिक ऑन द गूगल फॉर्म्स. वंस यू विल क्लिक ऑन दिस गूगल फॉर्म, you can see this window here. We can see कि देखिए, आप देखिए इधर एक blank plus sign के साथ एक blank document का sign है. इसके अलावा, since these have been created by me through my ID, या आपकी ID जिससे आप login होते हैं, आपकी Google पे जो आपका account होता है वो ID का आपका इधर reflect करता रहता है. अब आपके अगर आप different ID से operate कर रहे हैं तो यहाँ पे different जिस ID से आपने Google Forms पे पहले काम किया है वो सारी चीजें आपको यहाँ पे show होती रहेंगी. लेकिन अगर आप न्यू है और आप फर्स्ट टाइम गूगल फॉर्म यूज कर रहे हैं तो यू विल बी एबल टू सी डिफरेंट टेम्पलेट.
टेम्पलेट मीन्स शॉर्टकट्स होते हैं जो गूगल रिकमेंड करता है फॉर न्यू यूजर्स फॉर बिगनर्स सो दैट दे कैन प्रोसीड इट फ्रॉम देयर. फॉर एग्जाम्पल इवेंट पे रजिस्ट्रेशन करवाना है आपको या जिसे हमारी आईडी को ध्यान में रखते हुए इवेंट रजिस्ट्रेशन कराना है, कॉन्टैक्ट की इन्फॉर्मेशन है, आरएसवीपी का कोई इवेंट है तो वो या पार्टी का इन्विटेशन, ये इस तरीके के डिफरेंट गैलरीज पर अगर हम खोल के देखते हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे डिफरेंट टेम्पलेट्स जो हैं जो गूगल रिकमेंड करता है. जॉब एप्लीकेशन का फॉर्म है, आपको टाइम ऑफ रिक्वेस्ट है, वर्क रिक्वेस्ट है, ऑर्डर रिक्वेस्ट है, इवेंट फीडबैक देना है, कस्टमर फीडबैक देना है, तो एग्जिट टिकट है, असेसमेंट है, वर्कशीट, कोर्स इवैल्यूएशन. दीज आर द सम ऑफ द रिकमेंडेशन व्हिच गूगल यूज टू मेक थ्रू टेम्पलेट्स. ये टेम्पलेट गैलरी बोलते हैं इसको. सो वी विल कम बैक टू इट एंड वी विल स्टार्ट विद द न्यू ब्लैंक डॉक्यूमेंट. Once we will start with this new blank document, we can see here that the title is not reflecting on the main head and it is showing the untitled form. So before starting, we will just put it a name for this particular Google form. For example, daily assessment. So we can type here daily assignment. Okay. So we can see that daily assignment पे हम जैसे ही क्लिक करते हैं ये आपका जो हेडिंग हमने यहाँ पे फिल की है, टाइटल जो दिया है हमने अपने इस गूगल फॉर्म को, सिमिलर टाइटल विल बी ऑटोमेटिकली विल बी जनरेटेड ओवर हेयर ऑल्सो डेली असाइनमेंट. नाउ वी कैन एड फर्दर टू इट डेली असाइनमेंट ऑफ पेपर, सपोज पेपर 202. ओके, अब जो इसमें आपने एडिशन किया है वो आपके मेन गूगल के फॉर्म पे शो नहीं होना है. सो आफ्टर इट वी कैन ऐड डिस्क्रिप्शन. फॉर्म का डिस्क्रिप्शन क्या है, ठीक, यू कैन ऐड एनी टाइप ऑफ डिस्क्रिप्शन. फॉर एग्जांपल यूनिट वन के लिए अगर हमने दिया है, सपोज कर लीजिए फॉर यूनिट वन हमने इसमें डिस्क्रिप्शन दे दिया, इसको हम इलैबोरेट भी कर सकते हैं दैट द स्टूडेंट्स प्लीज फिल दिस फॉर्म एंड यू विल बी एबल टू आफ्टर दिस असेसमेंट यू विल बी एबल टू नो योर अंडरस्टैंडिंग ऑन द टॉपिक. ये भी हम इसमें ऐड कर सकते हैं. ये आपके बेसिकली डिस्क्रिप्शन के कॉलम आपका रिफ्लेक्ट करता है कि what अबाउट इज, मतलब ये फॉर्म किसके बारे में है. सो इट इलैबोरेट द मेन टाइटल. Then we can see that ये एक untitled question का कॉलम आ रहा है. Apart from this, we can see on our extreme right hand side that there are some of the icons that are reflecting. The first one is plus. Okay, तो इसमें आप plus में देख सकते हैं add question का option आ रहा है, import questions, then add title and description, then add image, add video and add section. अभी इसको किस तरीके से हमें यूज करना है दैट आई विल एक्सप्लेन वन बाय वन. सो फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर एग्जांपल इफ आई वांट टू ऐड अ क्वेश्चन, सो किसी भी असाइनमेंट को, अब क्योंकि आप लोग तो गूगल क्लासरूम में ऐड हैं तो आपका असाइनमेंट्स जो विच आई यूज टू पोस्ट फॉर यू पीपल स्टार्ट्स डायरेक्टली फ्रॉम द क्वेश्चन सिंस यू आर रजिस्टर्ड ओवर ऑन द गूगल क्लासरूम. बट सिंस इफ वी हैव टू make this Google form for any type of survey where we don't have any prior information about the respondent, then at that time what we should do, we can firstly add the column जो हम पहले add करेंगे. सबसे पहला सवाल जो होगा हमारा वो short answer type होगा. देखिए इसको अगर आप देखते हैं तो ये multiple choice रखना है. These are some of the options which used to come on Google forms and the first one is short answer. You can also मेक सम क्वेश्चंस जिनका आंसर आपका पैराग्राफ फॉर्म में हो सकता है. वी कैन ऑल्सो क्रिएट सम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, वी कैन ऑल्सो क्रिएट सम चेक बॉक्सेस, ड्रॉप बॉक्स, ड्रॉप डाउन, फाइल भी अपलोड कर सकते हैं इसमें हम पर्टिकुलर कोई भी लीनियर स्केल पे जहाँ पे हम ग्रेडिंग होती है, लिकर्ट स्केल पे भी कोई क्वेश्चंस बना सकते हैं, मल्टीपल चॉइस और चेकबॉक्स ग्रिड पे बना सकते हैं. सो दिस वी विल डिस्कस वन बाय वन. So firstly, we will take the short answer type of question. Here we can say name of the respondent. Name of the respondent.
इसको हमने नेम ऑफ द रिस्पोंडेंट जो क्वेश्चन है इसको हमने शॉर्ट आंसर में रखना है, क्योंकि सबका नाम अलग अलग होगा, पैराग्राफ में तो किसी का नाम नहीं आएगा, तो इसलिए हमें अकॉर्डिंग टू द नीड ऑफ द आइटम, जो जिस तरीके का आइटम है हमें वैसे ही सेलेक्ट करना है अपना ऑप्शन. नाउ इसमें देखिए ये नीचे आ रहा है कि आप इसको डुप्लीकेट भी क्रिएट कर सकते हैं, इसकी एक कॉपी भी क्रिएट कर सकते हैं, ये इतना अभी आपके यूज का नहीं है. रिक्वायर्ड, बिना नेम के हम कोई चीज नहीं लेंगे, रिस्पोंडेंट का नेम हमें मालूम होना बहुत जरूरी है, तो इसलिए इट वुड बी अ रिक्वायर्ड. जब हम किसी गूगल फॉर्म को फिल करते हैं, यू पीपल हैव नोटिस दैट देयर कम्स अ रेड बटन, एक रेड स्टार आता है ना, कि रेड स्टार आता है हर क्वेश्चन के ऊपर, जो ये बताता है कि दिस फील्ड इज मैंडेटरी, यू शुड एंटर दिस कॉलम, तभी आप आगे फर्दर प्रोसीड कर सकते हैं. तो वो इसीलिए आता है, व्हेन यू विल, वंस यू विल क्लिक दिस क्वेश्चन, वंस यू विल क्लिक दिस आइटम एज रिक्वायर्ड वन, इफ यू विल नॉट मार्क इट एज रिक्वायर्ड, देन इसको स्किप करके भी रिस्पोंडेंट आगे बढ़ सकता है. सो वी विल मार्क इट एज अ रिक्वायर्ड वन. देन देयर आर थ्री डॉट्स दैट आर कमिंग ओवर हियर. The first one shows the description and the other one shows the response validation. So description में क्या होता है कि आपने respond इसको आप इस further देखिए, description हमेशा याद रखिएगा, इधर भी आपका form description आया था, इधर में आपके question का description पूछ रहा है. So आप इसको कर सकते हैं, इस तरीके से कर सकते हैं, further enter your full name as on 10th mark sheet, ठीक है, as on 10th certificate. मतलब आप वो ही अपना नेम फिल करेंगे जो आपके 10th के सर्टिफिकेट में है. ये तो डिस्क्रिप्शन हो गया, ओके. देन इसमें एक चीज आती है रिस्पॉन्स वैलिडेशन, इसकी बात हम अगले आइटम में करेंगे. इस क्वेश्चन के लिए, इस पर्टिकुलर नेम को जानने के लिए अभी हमें रिस्पॉन्स वैलिडेशन की जरूरत नहीं है. सो Is that much of ये किस तरीके से एक आइटम हमने क्रिएट किया, ये देखा आपने. ये देखा ना आप लोगों ने भी किस तरीके से क्रिएट करना है हमें. Yes ma'am. Yes ma'am, देखा. Okay. Yes ma'am. Now if we want to add question next item, तो हम यहाँ पे plus के sign पे क्लिक करेंगे. Okay. Next if we want to know about the mobile number. So we will mark another column, mobile number. Okay. Now this will also of short answer. कोई paragraph नहीं है, कोई multiple choice नहीं देनी हमें mobile number पे, ठीक है. तो इसको भी हम short answer में रखेंगे. अब इसमें हमें कोई description की अगर जरूरत है तो सबसे पहले तो इसको हम रिक्वायर्ड कर देंगे कि मोबाइल नंबर होना चाहिए. ओके, मोबाइल नंबर होना चाहिए, रिक्वायर्ड है. अब इस मोबाइल नंबर पे भी अगर हम डिस्क्रिप्शन देना चाहते हैं तो वी कैन ऐड डिस्क्रिप्शन योर व्हाट्सएप नंबर, ठीक है. ये देखा होगा आप लोगों ने, जितने भी अभी ऑनलाइन प्रोग्राम्स में आप लोग रजिस्टर हुए होंगे तो उसमें ये मांगते हैं कि आपका व्हाट्सएप नंबर दीजिए आप. सो वो एड कॉलम जो आता है वो आपके डिस्क्रिप्शन से आता है. अब यहाँ पे आपका देखिए रिस्पॉन्स वैलिडेशन का एक ऑप्शन जो आ रहा है. रिस्पॉन्स वैलिडेशन के ऑप्शन में क्या होता है कि अंडर इट आप रिस्पॉन्स को वैलिडेट करते हैं कि वो रिस्पॉन्स सही है या नहीं है. फॉर एग्जाम्पल आपने नंबर, इसमें आप कई सारी चीजें देख सकते हैं कि नंबर के फॉर्म में आपको वैलिडेट करना है, टेक्स्ट के फॉर्म में वैलिडेट करना है, या लेंथ के फॉर्म में वैलिडेट करना है, या रेगुलर एक्सप्रेशन पे वैलिडेट करना है. तो जिस तरीके से अगर हमने लेंथ के बेसिस पे हम मोबाइल नंबर को मोस्ट ऑफ द टाइम वैलिडेट करते हैं, मैक्सिमम कैरेक्टर काउंट हम देख सकते हैं, मिनिमम कैरेक्टर काउंट देख सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल हमने मैक्सिमम कैरेक्टर काउंट देखते हैं तो नंबर कितना होना चाहिए, 10 से कम नहीं होना चाहिए. मतलब कुछ लोग होता है ना जो फॉर्म फिल करते हैं तो 9 ही नंबर सेंटर किए, 8 9 2 9 6 7 7 9 7 एक स्किप हो गया, तो वो फॉरन नोटिफाई कर देगा आपका गूगल फॉर्म दैट यू हैव एंटर्ड एन इनकम्प्लीट मोबाइल नंबर, दैट इज रिक्वायर्ड वैलिडेशन, सॉरी दैट इज रिस्पॉन्स वैलिडेशन. ओके, सो 10 नंबर्स पे हमने मैक्सिमम लिमिट की 10 से ज्यादा होना चाहिए या 10 से कम नहीं होना चाहिए. तो इसमें आप मैक्सिमम भी कर सकते हैं, मिनिमम करंट काउंट भी कर सकते हैं. तो मिनिमम करंट काउंट करके हम अगर
अटेंड कर सकते हैं, ठीक है। अब इसमें अगर आपको फर्दर कोई ऐड करना है, जैसे अगर 10 से कम किया है तो उसमें लिखा हुआ आ जाएगा प्लीज एंटर योर 10 डिजिट नंबर, ओके। इज इट ओके, यहां तक समझ में आया आप लोगों को? यस मैम, यस मैम। नाउ इसको हम प्रीव्यू करते हैं, देखिए नेम ऑफ द रिस्पोंडेंट वॉज द मेन कॉलम, ये रेड मार्क आ रहा है, रेड मीन्स रिक्वायर्ड, ओके। दिस विल शो लाइक दिस, एंटर योर फुल नेम एज ऑन 10th सर्टिफिकेट, ये डिस्क्रिप्शन में हमने ऐड किया था, मोबाइल नंबर, योर व्हाट्सएप नंबर। अब इसमें देखिए हमने अगर एंटर किया 9891090019 और इसको हमने सबमिट किया, फॉर एग्जाम्पल देखिए आया, ये आया, यू कैन सी ओवर इट दैट प्लीज एंटर योर 10 डिजिट नंबर, सेम ही हमने एंटर किया था, यही प्लीज का पी स्मॉल रखा था, तो देखिए वही रीड कर रहा है, ये वही शो कर रहा है। इट मीन्स कि जैसा आप एंटर करेंगे वैसा ही आपका ये गूगल फॉर्म रिस्पॉन्ड करेगा, ओके। इज दैट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? यस मैम, यस मैम। नाउ वी विल कम बैक टू दिस वन, अब आप इसमें देख सकते हैं कि अब हमारा सपोज कर लीजिए आपने इसमें एड्रेस भी चाहिए और एड्रेस भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं, आप एड्रेस के लिए भी एक कॉलम रख सकते हैं, लेकिन अगर हमें अभी नहीं चाहिए बिकॉज हमें इतना टाइम नहीं है अभी हमारे पास कि हम ये सारी चीजें ऐड करें, तो इसको अगर हमें डिलीट करना है तो हम डिलीट कर सकते हैं। सो आप देखिए दो कॉलम आ रहे हैं, अब यहाँ से हमें अपना मेन असाइनमेंट स्टार्ट करना है, मेन बॉडी जो है असाइनमेंट की वो स्टार्ट करनी है, तो वी कैन ऐड सेक्शन। फर्स्ट पेज पे आपका नाम और मोबाइल नंबर दिखाई देगा, सेकंड पेज पे आपका मेन बॉडी, तो आपने लिख दिया फॉर एग्जांपल आपने लिखा इसे टाइप्स ऑफ असेसमेंट, टाइप्स ऑफ असेसमेंट, इस पे आपको देखना है, ये आपका मेन बॉडी है, ये तो आपने नेम एंड मोबाइल नंबर पहले चेक करने के लिए बनाए, अब इसमें आपको लिखना है कि द 10 टाइप्स ऑफ असेसमेंट, या फिर आप लिख दे रहे हैं इसमें कि इसमें हम फॉर्मेटिव और समेटिव देख रहे हैं, फॉर्मेटिव एंड समेटिव असेसमेंट, ओके। यह हमने इसमें डिस्क्रिप्शन ऐड कर दिया। नाउ इसमें देखिए इसमें भी कुछ क्वेश्चंस आते हैं कि डुप्लीकेट सेक्शन, अगर इसी सेक्शन को आप रिपीट करना चाहें तो वो भी ऐड कर सकते हैं, इस सेक्शन को मूव करना चाहें किसी और, पूरे सेक्शन को मूव कर सकते हैं, बाद में से 3-4 सेक्शन होते हैं, जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि आपका जो क्रिएटिविटी का टेस्ट था, सपोज कर लीजिए उसे एक ब्रॉड एग्जाम्पल लीजिए, तो उसमें 3 तरीके की एक्टिविटीज थी, तो 3 सेक्शन को अगर हम थर्ड वाले सेक्शन को पहले पे रखना चाहें या मर्ज करना चाहें पहले और दूसरे को, तो वहां पे हम मूव सेक्शन कर सकते हैं, इस सेक्शन को कहीं और उठा के पूरे फॉर्म में लेके जा सकते हैं, इस पूरे सेक्शन को हम डिलीट भी कर सकते हैं और इसको हम मर्ज भी कर सकते हैं किसी अदर सेक्शन के साथ। सो दीज आर सम ऑफ द ऑप्शंस दैट यूज टू कम व्हेन वी क्रिएट अनदर सेक्शन। ये पेज 2 दिखाई देगा, देखिए अब जो भी हम ऐड करेंगे सेक्शन वाइज दिखाई देगा हर पेज पे, फर्स्ट पेज पे एक ये दिखाई देंगे, 2 कॉलम्स आपके शो होंगे एंड सेकेंड सेक्शन आपका सेकेंड पेज पे डिपिक्ट होगा, ओके। Then we can see if we want to add some question over it. So we can say कि आप देख लीजिए कि question दिखाई दे रहा है इसमें, अब इसको हमें किस तरीके का रखना है, paragraph form में रखना है, multiple choice में रखना है, chat box में रखना है, तो we will start with multiple choice. Multiple choice में आप देखिए, see what do you, अगर हमने रखा formative, what do you understand by formative assessment, okay. Now since we have selected it as a multiple choice question, so we can add option over it,
So we can add option over it that. Excuse me, ma'am. Year end assessment. Continuous assessment. Okay, both A and B. या नन ऑफ दीज, इसमें हम ऑप्शन नन ऑफ दीज भी रख सकते हैं, लेकिन देखिए एक अलग से ये आपको क्लियरली इंडिकेट करता रहता है कि अदर रखना चाहें तो आप अदर भी कर सकते हैं इसको, ये आप डायरेक्ट यहाँ से ही सिलेक्ट कर सकते हैं। अब अगर हमें अदर नहीं रखना है, अगर हमें कोई भी ऑप्शन, इन चारों ऑप्शन में से कोई भी ऑप्शन नहीं रखना है, वी कैन सिंपली रिमूव इट बाई क्लिकिंग ऑन दिस कैंसिलिंग साइन, ओके, एंड वी कैन से नन ऑफ दीज, ओके। उससे हम पिक्चर भी ऐड कर सकते हैं। ओके मैम, फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे क्वेश्चन होता है हु इज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, करंट प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, तो यहाँ पे अगर हम कुछ ऑप्शन देते हैं मल्टीपल चॉइस में कि सोनिया गांधी, इंदिरा गांधी या राहुल गांधी या फिर अभी पीएम नरेंद्र मोदी, तो हम यहाँ पे उनकी पिक्चर भी इंसर्ट कर सकते थे। दिस इज स्पेशली मेंट फॉर दोज पर्सन हु आर नॉट एबल टू रीड द फॉर्म, तो उनके लिए हम कुछ इमेजेस भी एड कर सकते हैं। ऑन द बेसिस ऑफ दोज इमेजेस दे कैन क्लिक ओवर द करेक्ट ऑप्शन। यस मैम। ओके, अब फॉर एग्जाम्पल अगर आप यहाँ पे सर्वे ले रहे हैं, तो सर्वे लेने के लिए आपको इम्पोर्टेंट नहीं है कि आपको मतलब रिस्पोंडेंट्स को, क्योंकि सर्वेस का कभी कोई करेक्ट आंसर या करेक्ट रिस्पॉन्स नहीं होता है, बट जो आप अगर असेसमेंट ले रहे हैं, बच्चों का टेस्ट ले रहे हैं गूगल फॉर्म के थ्रू, या आप बच्चों के सेशनल्स ले रहे हैं, एग्जाम्स ले रहे हैं गूगल फॉर्म्स के थ्रू, तो उस टाइम पे आपको बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप बच्चों की ग्रेडिंग भी करें, बहुत इंपॉर्टेंट है कि कुछ मार्क्स भी असाइंड हो, और जिससे कि बच्चे अपने परफॉर्मेंस को इवैल्यूएट भी कर सकें। जितनी जल्दी वो फॉर्म सबमिट करेंगे उतना ही फौरन ही उनको उनके रिस्पॉन्सेज के, करेक्ट रिस्पॉन्सेज के आंसर्स भी पता हो, और एज वेल एज उनको करेक्ट अपना स्कोर भी पता चल जाए। सो फॉर दैट पर्पस ये याद रखिएगा कि अगर सर्वे बनाना है तो उसका कोई करेक्ट आंसर नहीं होता है, इसलिए हम उसको क्विज में कन्वर्ट नहीं करेंगे, और अगर हमें ये क्विज बनानी है तो इट मीन्स वी हैव टू असाइन सर्टेन नंबर्स। तो पहले तो हम इस क्वेश्चन को रिक्वायर्ड कर देंगे, देन वी विल गो टू दी सेटिंग। सेटिंग्स में देखिए सेटिंग्स का बटन दिख रहा है आप लोगों को, सेटिंग का सबका मोबाइल में भी कॉमन ही होता है बटन, तो ये सेटिंग का बटन है। इसके बाद हम इधर आएंगे, हम देखेंगे कि प्रेजेंटेशन है, एक जनरल सेटिंग है, एक प्रेजेंटेशन की सेटिंग है, और एक क्विज की सेटिंग में ऑप्शन है। तो देखिए जनरल सेटिंग में कलेक्ट ईमेल एड्रेसेस, आपको जितने भी रिस्पॉन्सेज रिस्पॉन्डेंट्स हैं उन सबके हम ईमेल एड्रेसेस को कनेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे। अच्छा, एक ही बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन होता है, रिक्वायर्ड साइन इन लिमिट टू वन रिस्पॉन्स, एक पर्टिकुलर रिस्पॉन्डेंट एक ईमेल आईडी से सिर्फ एक ही बार रिस्पॉन्स कर सके, तो फॉर दिस पर्पज वी कैन लिमिट टू वन रिस्पॉन्स। ओके, नाउ अनदर ऑप्शन ऑफ जनरल सेटिंग इज दैट रिस्पॉन्डेंट्स कैन एडिट आफ्टर सबमिट, see summary charts and text responses, edit नहीं कर सकता। Once he will able to, अगर quizzes वगैरह जो होते हैं या कोई भी हम response रखते हैं, तो उसमें हम ये थोड़ा ensure कर लेते हैं कि edit ना करे, एक बार submit कर दिया तो submit हो गया, edit ना करे, लेकिन according to the need of your, need of the purpose, किस purpose से आप इस survey को कर रहे हैं, तो वहाँ पे आप चाहें तो इसको edit after submit का option को activate कर सकते हैं, but here we will not activate it, so we can save this thing. Apart from this, we can go for the presentation. Presentation में show progress bar हम दिखा सकते हैं, shuffle question order कर सकते हैं कि हर respondent को ये सारे questions एक series में ना मिले, shuffled हो जाए, ठीक है। जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोग के जो entrance test वगैरह होते हैं 11th के 9th के, तो उसमें हम देखते हैं कि series जो होती हैं वो इसीलिए create की होती हैं क्योंकि उसमें shuffling हो जाती है questions की, questions सब same रहते हैं लेकिन series जो है question number की जो series है वो आपको shuffle करके दी जाती है। So we can shuffle question order or we can opt that no, we don't want to shuffle it. Okay, so then we quiz. अब make this a quiz. जब हम इसको quiz बना देते हैं, क्योंकि हमें यहाँ पे बच्चों का exam या test type का लेना है, एक daily का assessment देना है बच्चों को, तो we will make it a quiz. We will convert it, assign point values to questions and allow auto grading. Automatically बच्चों को scores after submitting show होंगे.
So release grade immediately after each submission या later after manual review या फिर बाद में बच्चे खुद से करें तो manual नहीं, हम इसको immediately after each submission पे हम इसको active कर देंगे. Then respondents can see missed questions. Yes, they can see missed questions. जो question उनसे छूट गया जल्दी में, बहुत ज्यादा लंबा questionnaire था, question number 25 के बाद 27 कर दिया, 26 miss हो गया, तो they will be able to see that they have missed this question. करेक्ट आंसर्स भी उन्हें दिखेंगे और पॉइंट वैल्यूज भी दिखेंगी, यानी कि हर क्वेश्चन का कितना मार्क है और कितना उन्होंने टोटल स्कोर किया वो भी उन्हें दिखेगा. अगर हम इनमें से कोई भी चीज चाहते हैं कि ना दिखे बच्चों को तो हम इसको अनसेलेक्ट भी कर सकते हैं. सो हेयर वी विल सेव इट. ओके, तो सेटिंग का ऑप्शन क्लियर है आपको. सेटिंग में तीन ऑप्शन थे, वो तीनों आपको क्लियर कर दिए. अब इसको हमने क्विज में कन्वर्ट कर लिया है, इसको क्विज में सेव किया है हमने. अब देखिए जैसे ही हम क्विज में सेव कन्वर्ट कर लेते हैं अपने क्वेश्चन को, वैसे ही इसमें आंसर की का एक ऑप्शन शो होने लगता है. दिख रहा है सबको? यस मैम. ये इसका मतलब ये है कि सिंस यू आर द क्रिएटर ऑफ दिस फॉर्म, नाउ यू कैन असाइन द करेक्ट आंसर की ऑफ दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन. सो वी विल क्लिक ओवर इट एंड वी विल सी दैट व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय फॉर्मेटिव असेसमेंट. सो व्हाट इज द करेक्ट आंसर एनीवन फ्रॉम योर साइड? None of these wrong. हाँ, which one? मैम continuous assessment. Okay, so we will click over it. इसके green mark में आ गया. इसको हम point assign करेंगे. अब हो सकता है कि हम हर question के लिए अलग values भी, अलग points भी assign कर सकते हैं. For example, हमें लगता है कि ये वाला question का थोड़ा weightage ज्यादा रखना चाहिए, तो इसको हम दो number का भी कर सकते हैं, बाकी को एक number का भी कर सकते हैं. लेकिन अगर हम uniformity रखना चाहते हैं, हर सवाल का एक ही mark रहेगा, तो हम इसको accordingly आगे पीछे कर सकते हैं, जितने भी आप marks assign करने जाएं. देखिए जैसे ही आप इसको यस गाइज, अभी टाइम लिमिट एंड हो रहा है हमारी मीटिंग का, 10 मिनट है अभी हमारे पास, तो हम इसको क्विकली इसको कवर कर लेते हैं. ठीक है, फिर नेक्स्ट मीटिंग का लिंक आप लोगों को मतलब दोबारा से शेयर करेंगे. ठीक है, नेक्स्ट जूम मीटिंग का. सो इसको हमने वन मार्क हमने असाइन किया और आप देखिए टोटल पॉइंट्स अपने आप इधर ऊपर जो है अपने आप शो हो रहे हैं. टोटल पॉइंट्स ऑफ दिस ऑल एंटायर फॉर्म आर डिपिक्टिंग ओवर हेयर टोटल पॉइंट्स वन में. देन हमने इसको क्लिक किया. अगर हम चाहें तो एड आंसर फीडबैक भी कर सकते हैं. इसमें थोड़ा डिस्क्रिप्टिव बना सकते हैं कि सिंस इट इज ऑल ऑन गोइंग प्रोसेस है, पूरे साल चलता रहता है, तो इसलिए इसमें हम कोई भी एक लैंग्वेज ऐड कर सकते हैं या कोई वीडियो भी ऐड कर सकते हैं जो कि बाद में बच्चे, या लिंक भी ऐड कर सकते हैं फॉर इनकरेक्ट आंसर्स कि ये गलत आंसर है, क्यों है, क्योंकि इससे रिलेटेड कोई भी वीडियो ऐड कर सकते हैं और करेक्ट आंसर को भी डिस्क्राइब कर सकते हैं. ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम क्योंकि ऑब्जेक्टिव रख रहे हैं, मल्टीपल रख रहे हैं, तो इसको हम नहीं एक्टिवेट करेंगे. आंसर का फीडबैक आप कुछ भी देना चाहें तो उसको आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं. देन वी विल मार्क इट एज डन. ओके, ये हम डन कर देंगे. इसको हम रिक्वायर्ड रखेंगे. ये याद रखिएगा कि ये क्वेश्चन जो है इम्पोर्टेंट है और ये मार्क होना चाहिए. इसके साथ ही आप गो टू सेक्शन बेस्ड ऑन आंसर, तो उस आंसर वाले पे भी डायरेक्ट जा सकते हैं. शफल ऑप्शन ऑर्डर, ऑप्शन के ऑर्डर को शफल भी कर सकते हैं बाद में, और डिस्क्रिप्शन भी बना सकते हैं. जैसे अभी हम लोगों ने पहले देखा कि डिस्क्रिप्शन हम कैसे क्रिएट करते हैं. इज इट ओके? यस मैम. ओके, नाउ वी कैन क्रिएट अनदर टाइप ऑफ क्वेश्चन. इसमें हम थोड़ा क्वेश्चन का अब दूसरा रखते हैं. हम रखते हैं चेक बॉक्सेस. ठीक है, अब इसमें हम चेक बॉक्सेस, देखिए चेकलिस्ट अभी आप लोग आगे पढ़ेंगे शायद, तो उसमें आपको पता चलेगा कि चेक बॉक्सेस यानी कि आइदर ट्रू और फॉल्स, आइदर दिस और दैट वाले क्वेश्चन को हम इसमें हम दो ऑप्शन रखते हैं. फॉर एग्जाम्पल सबमिटिव इवेल्युएशन, सबमिटिव इवेल्युएशन is covers overall development of student. ठीक है, अब यहाँ पे हमें रखना है पहला ऑप्शन ट्रू.
जैसे हम ट्रू टाइप करेंगे सजेशन में अपने आप दूसरा ऑप्शन फॉल्स नजर आने लगेगा क्योंकि हमने चेकबॉक्स सेलेक्ट कर रखा है. सेकेंड ऑप्शन हम रखेंगे फॉल्स. ओके, ज्यादा डिफरेंस नहीं है. उसमें हम चार ऐड करते थे, इसमें हमारे लिए दो के बाद अपने आप ऑप्शन दिखाने लगता है. ठीक है, इसकी भी आंसर की हम सेट करेंगे. तो इसका आंसर ट्रू है क्योंकि, तो इसको हम पॉइंट असाइन करेंगे और डन कर देंगे, रिक्वायर्ड कर देंगे. इज इट क्लियर? यस मैम. समझ में आया? यस मैम, वेरी क्लियर. अब देखिए, ये एड टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन. अब हमें दूसरा टाइटल बनाना है. अब समझ लीजिए, जैसे हमने फॉर्मेटिव सबमिटिव खत्म हो गया हमारा. अब हमने बनाया कि भाई क्राइटेरियन रेफरेंस्ड एंड नॉर्म रेफरेंस्ड. ठीक है, नॉर्म रेफरेंस्ड दूसरे पोर्शन पे हमने बनाया. अब इसको भी हमने डिस्क्राइब कर दिया, इट इज ऑल्सो टाइप ऑफ. इसमें भी डिस्क्रिप्शन को हम ऑप्शनल रख सकते हैं. अब आई थिंक कि दोबारा बताने की जरूरत नहीं है कि डिस्क्रिप्शन कैसे रखा जाएगा. ओके, यस मैम, यस मैम. ओके, तो एड टाइटल समझ में आ गया. इम्पोर्ट क्वेश्चंस, अगर आपका कोई इम्पोर्ट क्वेश्चन से ये होता है कि प्रीवियसली सिलेक्टेड फॉर्म्स है. अब यहाँ पे क्योंकि आप लोगों को इसमें से कोई क्वेश्चन हम चाहें तो वो इम्पोर्ट भी कर सकते हैं. ओके, तो अभी वो आप लोगों को समझने की नहीं है जरूरत क्योंकि आप लोग पहले एक बार खुद से बनाकर देखें अपना फ्रेश. जो आप लोगों के गूगल क्लासरूम पे हमने अभी ऐड किया है, आप लोगों को एक लिंक सेंड किया है, तो उस पे आप लोग कोशिश कीजिएगा कि आप लोग खुद से एक फॉर्म, गूगल फॉर्म क्रिएट करें. एटलीस्ट 10 आइटम्स का, 10 क्वेश्चंस हो, इंक्लूडिंग द फर्स्ट, ये जनरल इंफॉर्मेशन लें आप पहले पेज पे, और उसके बाद दूसरे पेज पे आप 10 आइटम्स का एक गूगल फॉर्म बना के उस गूगल क्लासरूम पे सबमिट कीजिएगा, अपने फॉर्मल वाले क्लासरूम पे नहीं. ओके, देन वी कैन ऐड इमेज. इमेज को भी ऐड कर सकते हैं. इमेज देखिए, यहाँ पे हम ब्राउज भी कर सकते हैं अपलोड करने के लिए, जो हमारे डेस्कटॉप पे, हमारे सिस्टम पे हो, या फिर उसको हम डायरेक्ट गूगल ड्राइव से भी ले सकते हैं. हम उसको URL के थ्रू भी ले सकते हैं. यहाँ पे हमें उसका URL देना होगा, और या फिर हम उसको गूगल इमेज सर्च से भी सर्च कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल, इमेज ऑफ असेसमेंट. असेसमेंट, ओके, तो देखिए डायरेक्ट सर्च हो जाएगी. अब हमने सपोज कर लीजिए किसी भी पिक्चर को सेलेक्ट कर लिया. सी, यहाँ पे आपने देखा ये पिक्चर ऐड हो गई, देख रहे हैं आप लोग? मैम, यस मैम. मैम, सेलेक्ट करने के बाद आपने कहाँ से इसको यहाँ पे लिया है? बस सेलेक्ट करते ही हो जाएगा. यहाँ से ऐड. मैम, ये दोबारा से बता दीजिए. अलग ये सेलेक्ट करते ही हो जाएगा. असेसमेंट फॉर लर्निंग, उसको हमने टाइटल दे दिया. अब इस पिक्चर से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आपको अगर पूछना है, सपोज ये पिक्चर का सिर्फ हम टाइटल दे सकते हैं, इससे रिलेटेड हम कोई क्वेश्चन नहीं बना सकते. अब इसको, पिक्चर को हमें लेफ्ट अलाइन करना है, सेंटर अलाइन करना है, राइट अलाइन करना है, या चेंज करना है, या अगर हम चाहें तो रिमूव भी कर सकते हैं इस पिक्चर को पर्टिकुलर. इस पिक्चर से रिलेटेड हमने क्वेश्चन पूछा. फॉर एग्जाम्पल, ये पिक्चर लिया, उसके बाद हमने फ्रॉम द अबव पिक्चर हम कोई भी क्वेश्चन रख सकते हैं. ठीक है, ये इसलिए, इसका पर्पस इसलिए है कि आप इमेज ऐड करके उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकें. ओके, अपार्ट फ्रॉम दिस वी कैन ऑल्सो ऐड वीडियोज. हम वीडियोज भी ऐड कर सकते हैं. यूट्यूब का कोई भी हम URL डालें और URL से यहाँ पे हम वीडियो को ऐड कर सकते हैं, सो दैट हम उस पर्टिकुलर किसी एक वीडियो से भी रिलेटेड क्वेश्चनिंग कर सकते हैं, क्वेश्चन को पुट कर सकते हैं. ओके, सिर्फ टेक्स्ट नहीं होगा, ऑडियो के बाद भी हम, या वीडियो के बाद भी हम इसमें यहाँ पे क्वेश्चंस उस पर्टिकुलर वीडियो से रिलेटेड भी पूछ सकते हैं. इज इट ओके? यस मैम, यस मैम. ओके, नाउ वी कैन सी ओवर हियर कि आपको ये चारों ऑप्शंस क्लियर हैं. ऐड सेक्शन कैसे किया हमने, वीडियो को कैसे ऐड करेंगे, इमेज को ऐड किया है, टाइटल ऐड किया है, इम्पोर्ट क्वेश्चंस को हम ऐड कर सकते हैं, और हर क्वेश्चन को आगे बढ़ाने के लिए, सीरीज को आगे बढ़ाने के लिए वी विल क्लिक ओवर दिस प्लस साइन, विच विल ऐड अनदर क्वेश्चन टू अवर फॉर्म. नाउ
सेटिंग्स हैव बीन क्लियर टू ऑल ऑफ यू. दिस इज द प्रीव्यू कि किस तरीके का प्रीव्यू होगा. नेक्स्ट पे करेंगे हम. अब क्योंकि हमने फिल नहीं किया है तो अभी ये चीज नहीं दिखाई देगी आपको. अपार्ट फ्रॉम दिस देयर इज अनदर थिंग विच इज यहाँ पे हम कलर सेलेक्ट कर सकते हैं, थीम कलर सेलेक्ट कर सकते हैं. ग्रीन कर लिया हमने, अब ग्रीन में भी कुछ शेड्स आएंगे. ये वाला शेड कर दिया, यहाँ से हम पर्पल कलर कर सकते हैं. ये वाला शेड कर दिया आपका, ये कर दिया, ठीक है. और इमेज को भी चूज कर सकते हैं. वो इमेज आपकी सपोज कर लीजिए ये आ गई, ये हेडर में आपकी ये इमेज आ गई, देखा आपने. ओके, अपार्ट फ्रॉम दिस यू कैन ऑल्सो सेलेक्ट द फॉन्ट स्टाइल. अब यहाँ पे आप फॉन्ट स्टाइल प्लेफुल भी रख सकते हैं. तो देखिए आपका सारा ये फॉन्ट चेंज हो गया. आप चाहें तो इसे बेसिक रख सकते हैं, तो देखिए ये बेसिक हो गया. आप चाहें तो इसको डेकोरेटिव रख सकते हैं. तो ये इस तरीके से आप यहाँ से फॉन्ट स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं. दिस वॉज अनदर फीचर. देन आई वुड लाइक टू शो कि आप लोगों को थीम, हमने ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया. अभी हम इसको सेलेक्ट करते हैं, ठीक है. यहाँ से हम एक बार सेलेक्ट करने के बाद वी जस्ट हैव टू कैंसिल और ऑटोमेटिकली सेव हो जाएगा. गूगल डॉक्स पे ऑनलाइन काम करने का एक बहुत बड़ा बेनिफिट ये है कि जो भी आप चेंजेस करते जाएंगे वो अपने आप ऑटोमेटिकली विद इन सेकेंड सेव होते जाते हैं. सो जिस तरीके से पहले वल्नरेबिलिटी होती थी कि अगर इलेक्ट्रिसिटी नहीं है तो हमारा डेटा लॉस हो जाता था, तो वो लॉस नहीं हो सकता. इस गूगल डॉक्यूमेंट हो, चाहे शीट्स हो, चाहे स्लाइड्स हो, किसी पे भी काम, इवन फॉर्म्स पे भी, किसी पे भी काम करते हुए आपका डेटा लॉस नहीं होगा. इट विल सेव ऑटोमेटिकली. सो वी कैन सी दैट फ्रॉम दिस बटन सेटिंग्स, फ्रॉम दिस बटन प्रीव्यू, एंड फ्रॉम दिस बटन कस्टमाइज थीम्स. ओके, नाउ इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू. अभी हमने ये वाले जो साइड में बटन्स आपके शो हो रहे हैं, आइकन शो हो रहे हैं, प्लस फॉर एडिंग अनदर क्वेश्चन, इम्पोर्ट क्वेश्चन अभी रह गया है, उसको अभी हम डील करते हैं. एड टाइटल्स एंड डिस्क्रिप्शन हमने डिस्कस कर लिया है कि किस तरीके से हम दूसरा टाइटल या दूसरा इसमें डिस्क्रिप्शन एड कर सकते हैं. एड इमेज हमने करके देखा है, एड वीडियोस हम करके देख सकते हैं. ओके, एंड एड सेक्शन भी हमने करके देखा है. तो जिस तरीके से हमने इमेज ऐड की थी उसी तरीके से हम कोई वीडियो का यूआरएल भी ऐड कर सकते हैं. ओके, नाउ व्हाट इज लेफ्ट, इट इज लेफ्ट इंपोर्ट क्वेश्चंस. सो हियर आई वुड लाइक टू क्लिक ओवर दिस बटन इंपोर्ट क्वेश्चंस. इस पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो हमने जितने भी गूगल फॉर्म्स पे काम किया है अपने गूगल अकाउंट से, वो सारे क्वेश्चंस एक साथ आपको यहाँ पे देखिए शो होने लगेंगे. ओके, अब इसमें आप फॉर्म्स में सारे क्वेश्चंस जो है उसमें से किसी भी क्वेश्चन को उठा सकते हैं. फॉर एग्जांपल हमने अगर एक ये फॉर्म को सेलेक्ट किया है, लिख कर आया लोडिंग फॉर्म फॉर इम्पोर्ट. अब ये इसमें जो हमने पहले जो दूसरे फॉर्म को जो सेलेक्ट किया है, ये कब होता है, सपोज कर लीजिए आपको कुछ क्वेश्चन से आप टाइप नहीं करना चाहते, दोबारा से उसके ऑप्शंस नहीं रखना चाहते. ये आप चाहते हैं कि प्री टेस्ट पोस्ट टेस्ट होता है, जैसे प्री टेस्ट में आपने कुछ चीजें पूछी बच्चों से, उसके बाद आपने कुछ अलग तरीके से मेथड से पढ़ाया, और बाद में फिर आप देखना चाहते हैं कि वही क्वेश्चन का बच्चों के रिस्पॉन्सेज में कुछ चेंज आया है या नहीं आया. तो यू डोंट हैव टू नीड इट टाइप अगेन, बट वॉट यू कैन डू दैट यू कैन इम्पोर्ट सम क्वेश्चन फ्रॉम अदर फॉर्म्स, प्रीवियस फॉर्म्स में से आप सेलेक्ट कर सकते हैं. अगर हम इसको सेलेक्ट ऑल, देखिए ये विंडो खुल के आ जाती है जैसे ही हम कोई गूगल फॉर्म सेलेक्ट करते हैं, ठीक है, जिसके क्वेश्चन हमें रखने हैं अपने इस नए फॉर्म में. तो सेलेक्ट ऑल करके हम सारे क्वेश्चन को इम्पोर्ट कर लें. तो इसमें 5 क्वेश्चन थे, इम्पोर्ट क्वेश्चन 5, नहीं हमें पांचों के पांचों नहीं रखने अपने इस नए क्वेश्चन एयर में. सो वॉट वी कैन डू, सेलेक्ट ऑल को डिसलेक्ट करा हमने, और हमने ये चेकबॉक्स वाला क्वेश्चन था हमारा, ये मल्टीपल चॉइस वाला क्वेश्चन था जिसके चार ऑप्शन थे, सबमिटिव इवैल्यूएशन इज कंडक्टेड डैश फिल इन द ब्लैंक टाइप का था, मल्टीपल चॉइस एंड 4 ऑप्शंस, सबमिटिव एंड फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन. ये क्वेश्चन हमें सपोज कर लीजिए ये चेकबॉक्स टाइप का था, तो हमें एक ये क्वेश्चन रखना है. सो वी विल इम्पोर्ट टू क्वेश्चन. जैसे ही हम इस पे क्लिक करेंगे वी कैन सी That we, since we were working on this yellow form ना, इस yellow form पे काम कर रहे थे, कि ये दो questions automatically इसमें add हो गए. देखिए true false वाला और ये work together वाला automatically add हो गए इसमें, देखा आपने.
देख रहे हैं आप? यस मैम। तो ये इस तरीके से आप क्वेश्चंस को इंपोर्ट भी कर सकते हैं, यू नीड नॉट टू राइट और टाइप इट अगेन एंड अगेन। और जिस तरीके से आपने ऐड किया वैसे ही आपके क्वेश्चंस का जो टोटल पॉइंट्स था वो 3 से 5 में कन्वर्ट हो गया, 2 बिकॉज यू हैव एडेड 2 अदर क्वेश्चंस इंपोर्ट किए हैं आपने, तो टोटल पॉइंट्स 5 हो गए। इतना क्लियर है आप लोगों को अब? यस मैम। ओके, सेइंग कि हम पिक्चर इंसर्ट करके उसमें से क्वेश्चंस पूछ सकते हैं बच्चों से फ्रॉम दिस पिक्चर। अब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हमने पूछ लिया, ठीक है। अब आपको इसमें से हम एक लीनियर स्केल पे, अभी देखिए हमने शॉर्ट आंसर डिस्कस किया था, पैराग्राफ हमने डिस्कस नहीं किया है। दिस इज स्पेशली मेंट फॉर कि हमको ये लॉन्ग टाइप का एक पैराग्राफ पैराग्राफ में क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं बच्चों से, लेकिन उसके लिए फिर हमें आंसर का टेक्स्ट भी लिखना होगा। और इसमें थोड़ी सी मिस्टेक हो जाती है गूगल फॉर्म पे, लॉन्ग टाइप के क्वेश्चंस के लिए ये इतना सुटेबल नहीं है बिकॉज इट कैन ओनली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है तो सिर्फ उतना ही यूज करता है जितना आप इसे बताते हैं। अगर आपके रिस्पोंडेंट ने थोड़ा सा भी वर्ड इधर उधर लिख दिया देन इट विल कैंसिल द एंटायर क्वेश्चन। तो जो आपने लिखा है एग्जैक्ट वही पैराग्राफ अगर लिखता है रिस्पोंडेंट तो वो पैराग्राफ के क्वेश्चन को एक्सेप्ट कर लेगा, लेकिन जरा सा भी अगर कैपिटल और स्मॉल का भी फर्क होता है देन द कंप्यूटर इज नॉट गोइंग टू आइडेंटिफाई दैट वेदर दिस आंसर इज करेक्ट और नॉट। सो ये एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का थोड़ा सा डिमेरिट है कि वो उतना ही स्टडी करता है जितना कि आपको आप इस आंसर के टेक्स्ट बॉक्स में टाइप करेंगे। सिमिलर एक जैसा आपने पैराग्राफ लिखा है आंसर में, आंसर की में जो हम आंसर लिखते हैं ना, आंसर की में आपने जो पैराग्राफ लिखा है वही पैराग्राफ अगर रिस्पोंडेंट ने एज इट इज लिया ओनली देन वो उसको करेक्ट रिस्पॉन्स मान के और उसको पॉइंट में काउंट करेगा, अदरवाइज वो नहीं करेगा, कैंसिल कर देगा भले ही आपका क्वेश्चन का आंसर सही हो। सो इसका थोड़ा पैराग्राफ का हम कम ही इस्तेमाल करते हैं। तो वी कैन यूज इसके साथ हम फाइल भी अपलोड कर सकते हैं। देखिए देखिए ड्रॉप डाउन में क्या होता है, ड्रॉप डाउन में भी एक तरीका होता है कि हम दो ऑप्शन देके और इनमें से कुछ एक सेलेक्ट कर लें। तो ड्रॉप डाउन भी हम उतना ज्यादा यूज नहीं करते हैं। What do we use? We use short answer, we use multiple choice, check boxes, file भी upload कर सकते हैं। इसमें से हम देखते हैं कि हम पूरी file upload कर सकते हैं Google Drive से, continue करके हम इसको पूरी Google continue अगर हम करते हैं, देखिए so we can upload file upload, ठीक। अब ये तो हमारा picture का क्योंकि हमने type किया था तो ये आ रहा है option। इसमें से हम कोई Google file maximum 10 MB की upload कर सकते हैं और इसके साइज को हम इंक्रीज भी कर सकते हैं, यहाँ पे हम इंक्रीज भी कर सकते हैं अप टू 10 GB की कोई फाइल हम अपलोड कर सकते हैं गूगल फॉर्म में। अपार्ट फ्रॉम दिस मैक्सिमम नंबर ऑफ फाइल कैन बी अपलोडेड अप टू 10 फाइल्स कैन बी अपलोडेड एट ए टाइम ऑन अ सिंगल क्वेश्चन एंड अलाउ ओनली स्पेसिफिक फाइल टाइप्स। तो अगर हम इसको अलाउ करते हैं तो सिर्फ डॉक्यूमेंट को कर सकते हैं, अगर हम इसको नहीं करते तो हम किसी भी तरीके की फाइल को इस क्वेश्चन में पर्टिकुलर एक क्वेश्चन में भी हम फाइल्स को अटैच कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ गूगल फॉर्म। सो वी आर हेयर गोइंग टू डिस्कस अबाउट लीनियर स्केल। देखिए लीनियर स्केल होता है ये 1 to 5। अब आपको लेबल करना है कि हाउ मच आर यू सेटिस्फाइड, हाउ आर यू फॉर एग्जाम्पल हाउ आर यू feeling today। अब इसमें आपने लेबल कर दिया, 1 को कर दिया आपने वेरी लो या वेरी सैड, ठीक है। दूसरे को कर दिया आपने ओके, थर्ड को कर दिया आपने या 5 को कर दिया आपने वेरी सैड है क्योंकि 1 to 5 आ रहा है तो 5 को किया है आपने वेरी हैप्पी। लेकिन ये यहाँ पे अभी अप्लीकेबल इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि हमने इसको क्विज में कन्वर्ट कर रखा है और ये आपके क्विज वाले क्वेश्चंस नहीं है, ये आपके सर्वे वाले क्वेश्चंस हैं। तो इसलिए हम इसको अभी यहाँ पे लीनियर स्केल को हम यूज नहीं करेंगे। दिस इज बट आपको कैसे यूज करना है ये बताया गया है अभी, ठीक है। अगर आपका पूरा ही फॉर्म सिर्फ सर्वे के बेसिस पे होता है, इसका कोई करेक्ट आंसर नहीं होता, तो फिर आपको लिकर्ट स्केल पे इस तरीके के ऑप्शंस रखने होते हैं। इज इट ओके? और ये आंसर कीज पे क्योंकि अभी ये उस पे सेलेक्ट है क्विज पे, इसलिए आंसर कीज दिखा रहा है और रिक्वायर्ड दिखा रहा है। सो वी आर नॉट गोइंग टू डू इट राइट नाउ, वी विल
स्विच टू दी मल्टीपल चॉइस, जिसका एक सही आंसर होता है और ये सबसे ज्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं। इसके साथ आपने देखा कि इंपोर्ट कैसे करेंगे हम, आपने देखा कि किस तरीके से हमारे ये सारे आइकन्स को यूज करना है हमने। अब इसके बाद जो एक इम्पोर्टेंट, इतना सबको समझ में आ गया है? Yes, तो देखिए अभी आप देखिए इसके ऊपर दो ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं आपको फॉर्म के ऊपर, क्वेश्चंस एंड रिस्पॉन्सेस। कैन यू सी देम द कर्सर? क्वेश्चंस एंड रिस्पॉन्सेस। ओके, सो अभी तक हमने जो किया है वो फॉर्म क्रिएट किया है, क्वेश्चंस के थ्रू फॉर्म क्रिएट किया है। ओके, रिस्पॉन्सेस पे जब हम जाते हैं, सिंस यू पीपल हैव नॉट इवन, अभी किसी को हमने शेयर नहीं किया इसलिए अभी इस फॉर्म पे कोई रिस्पॉन्सेज नहीं है, लेकिन जैसे ही आप इस पे जाते हैं तो आपको रिस्पॉन्सेज भी शो होने लगते हैं कि कितने लोगों ने इस पे रिस्पॉन्ड किया है। उन रिस्पॉन्सेज की आप इस आइकन की हेल्प से, इस ग्रीन कलर के आइकन की हेल्प से सारे रिस्पॉन्सेज को स्प्रेडशीट्स, देखिए आपको दिख रहा होगा क्रिएट स्प्रेडशीट्स, आप स्प्रेडशीट्स यानी कि एक्सेल शीट में कन्वर्ट कर सकते हो सारे ही रिस्पॉन्सेज को। ओके, ये थ्री डॉट्स आपको दिख रहे हैं, इन थ्री डॉट्स की हेल्प से गेट ईमेल नोटिफिकेशन फॉर ईच रिस्पॉन्स। अगर आप इसको एक्टिव करते हैं तो जैसे ही कोई भी आपका रिस्पॉन्डेंट आपके इस गूगल फॉर्म को फिल करेगा, आपको जीमेल पर एक नोटिफिकेशन आएगा। सेलेक्ट रिस्पॉन्स डेस्टिनेशन, किस जीमेल आईडी से इसको किया गया है, किस गूगल अकाउंट से इस फॉर्म को फिल किया गया है, आप वो भी देख सकते हैं। और जब आपका पूरा गूगल फॉर्म कंप्लीट हो जाए, आपके पास 500-600 लोगों का डेटा आ जाए, तो आप इस सारे रिस्पॉन्सेज को डाउनलोड भी कर सकते हैं या फिर डिलीट भी कर सकते हैं पीडीएफ फॉर्म में, ठीक है। अब एक ऑप्शन देखिए इसमें दिख रहा है एक्सेप्टिंग रिस्पॉन्सेज, अभी ये ऑन है, इट मीन्स कि जो हमारा गूगल फॉर्म का लिंक है वो एक्सेप्ट कर रहा है अभी रिस्पॉन्सेज को। इफ अगर जैसे आप लोगों का डेली असाइनमेंट जो हम देते हैं अपनी क्लास में, so I used to end it, deactivate it, not accepting responses after the due time. जो भी आप लोगों को दिया जाता है due time 11:59 का रात में 12 बजे तक आप submit कर सकते हैं, उसके बाद I have to switch this button accepting responses to not accepting responses. This form is no longer accepting responses. Okay, it means time up. Now you can't fill this form. Is it okay? जब हम responses वाले column पे जाते हैं तो आप लोगों को एक इस पे दिखाते हैं थोड़ा सा कि किस तरीके से responses आते हैं। देखिए आपको सबमिटिव इवैल्यूएशन का एक फॉर्म हमने डेली असाइनमेंट में दिया था, उसके रिस्पॉन्सेज देखिए। ये रिस्पॉन्सेज जो हैं ये समरी वाइज आते हैं, हर एवरेज मीडियन रेंज अपने आप कैलकुलेट करता है, ग्राफ बताता है आपको, फ्रिक्वेंटली मिस्ड क्वेश्चंस बताता है आपको कि कौन सा क्वेश्चन बच्चों ने स्किप करके किया है, इस एक पर्टिकुलर क्वेश्चन वाइज भी बताता है कि इस एक पर्टिकुलर आंसर का कितने लोगों ने, 83.3 लोगों ने ये वाला ऑप्शन दिया है एट द एंड ऑफ द सेशन, करेक्ट ऑप्शन दिया है, कितने परसेंट ऑफ स्टूडेंट्स ने ऑल दिस दिया है, एक रिस्पोंडेंट ने ये दिया है और बाकी के 5 रिस्पोंडेंट्स ने ये दिया है, टोटल रिस्पॉन्सेज हमारे 6 आए थे। ओके, सबमिटिव इसका कितने लोगों ने दिया है, हर एक क्वेश्चन का आपको ग्राफ के फॉर्म में शो होगा थ्रू रिस्पॉन्सेज, और इन्हीं रिस्पॉन्सेज को हम चाहें तो इस थ्री डॉट बटन को क्लिक करके डाउनलोड भी कर सकते हैं, इवन प्रिंट भी कर सकते हैं या डिलीट भी कर सकते हैं। सो इज इट ओके? क्वेश्चन वाइज हम देखें तो क्वेश्चन वाइज हम देख सकते हैं कि क्या आंसर था सबका और कितने लोगों ने इसको, 5 रिस्पॉन्सेज ने इसको पे सही किया है। पहले ये पहला क्वेश्चन जो था हमारा उसको 5 लोगों ने सही किया है और 1 लोगों ने इसको गलत किया है, ऑल ऑफ दिस पे किया है। इंडिविजुअल रिस्पॉन्सेज हम देख सकते हैं कि एक एक बच्चे का, अगर हमारे पास इसमें हम नेम और डेट भी ऐड, सॉरी नेम और रोल नंबर आपका ऐड कर दे तो हर एक बच्चे का इंडिविजुअल रिस्पॉन्स भी हम देख सकते थे। यहाँ से आगे बढ़ के दूसरे बच्चे का क्या रिस्पॉन्स है, तीसरे बच्चे का क्या रिस्पॉन्स है, चौथे बच्चे का क्या रिस्पॉन्स है और बाकी सारे स्टूडेंट्स के रिस्पॉन्सेज आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। सो दिस वेरी फीचर, रिस्पॉन्सेज फीचर of Google form is very important for the analysis purpose. Question
portion is important for the purpose of creating a Google form. Responses from for the purpose of making analysis of the responses. मतलब जो भी आपके responses आपको मिले हैं. So is it clear? अब हम back अपने recent form जो भी हमने आपकी class में create किया है उस पर आते हैं. Yes? किसी को कुछ पूछना है? No, okay. Now, अब हमारा फॉर्म बन गया, क्वेश्चंस बन गए, रिस्पॉन्सेज को कैसे रीड करना है हमें पता है. टोटल पॉइंट्स 5 हैं, चाहे तो हम और आइटम्स इसमें बढ़ा सकते हैं. टोटल पॉइंट्स आपके इंक्रीज होते चले जाएंगे, लेकिन ये पॉइंट्स आपके तभी कैलकुलेट होंगे व्हेन यू विल गो टू द सेटिंग एंड मेक इट अ क्विज. ओके, देन आप अब इसको हमें शेयर करना है. ठीक है, एक जस्ट अ सेकेंड. इस पूरे फॉर्म में आप देख सकते हैं कि ये 3 डॉट्स जो आ रहे हैं आपके गूगल अकाउंट के पास, इससे इस पूरे फॉर्म की आप एक कॉपी बना सकते हैं, इसको डिलीट भी कर सकते हैं, इसका प्री फिल्ड लिंक, एक बिना भरे हुए लिंक भी जनरेट कर सकते हैं, ऐड कोलैबोरेटर्स कर सकते हैं. ऐड कोलैबोरेटर्स में मतलब 2-3 लोग मिलकर एक फॉर्म पे काम कर सकते हैं. इसको जब हम करते हैं ऐड कोलैबोरेटर्स को, एड एडिटर्स, देखिए ये फीचर ना सारे गूगल फॉर्म्स में, सारे ही गूगल के टूल्स में दिया हुआ है, चाहे वो स्लाइड्स हो, चाहे वो फॉर्म्स हो, चाहे वो आपका शीट्स हो या डॉक्यूमेंट डॉक्स हो. तो इसमें आप एड एडिटर्स, अब हम इसको सेटिंग को अगर चेंज कर लें तो हम चाहते हैं कि कुछ लोग सिर्फ इसे देखें. यहाँ पे हम जैसे ही क्लिक करते हैं तो जितने भी हमारे रिसेंटली हमारे कॉन्टेक्ट में अभी एड है हमारी जीमेल आईडी से, वो सारे लोग इसमें आते हैं. तो फॉर एग्जाम्पल अगर हमें समीना मैम के साथ इसको हम चाहते हैं कि मैम इसको एडिट एज एन एडिटर हम मैम को इसमें ऐड कर सकते हैं, तो मैम हमारे इस पूरे गूगल फॉर्म को एडिट कर पाएंगी. बट इफ वी विल स्विच ओनर, देखिए लिखा हुआ आ रहा है हमारा नाम ही लिखा हुआ आ रहा है इसमें, सो ओनर हम ही हैं. अब हम ऐड एडिटर्स की जगह पे अगर हम इसको क्लिक करते हैं, अब एडिटर्स कैन चेंज परमिशन एंड शेयर. एडिटर्स को अलाउड है कि वो चेंज भी कर सकते हैं. अगर हम इसको नहीं करें कि नहीं एडिटर्स चेंज नहीं कर सकते, या हम चाहते हैं कि सिर्फ लोग देख पाए, व्यूअर्स एंड कमेंटर्स कैन सी द ऑप्शन टू डाउनलोड प्रिंट एंड कॉपी, तो हम इसको अनसेलेक्ट भी कर सकते हैं अकॉर्डिंगली. ओके, यहाँ से हम इसको लिंक को कॉपी कर सकते हैं, इस पूरे फॉर्म के लिंक को कॉपी कर सकते हैं, लिंक कॉपीड, और जिसके साथ चाहे उसके साथ शेयर कर सकते हैं इस फॉर्म को. इसमें हमने रिस्ट्रिक्टेड ओनली पीपल एडिट कैन ओपन विद दिस लिंक, हम चाहें तो इसको चेंज कर सकते हैं, और इसको एनीवन विद द लिंक, हर कोई जिसके पास लिंक हो वो चेक कर सकता है. या इन दिस फॉर्म वो चेंज नहीं कर सकते. ठीक है, तो हम जैसी सेटिंग रखेंगे वैसे ही सेटिंग इसमें हम कर सकते हैं शेयर करने के लिए. अभी हमें इसे सेंड करना है. सेंड करने के लिए देखिए हमारी सारी चीजें आ गई हैं. हम चाहें तो इसको ईमेल के थ्रू सेंड कर सकते हैं, सेंड वाया मेल, सेंड वाया लिंक. तो इसको हम लिंक के थ्रू सेंड करके कॉपी करके यहाँ से लिंक आ गया आपका. चाहें तो इस लिंक को हम शॉर्टन भी कर सकते हैं. हमने कॉपी किया, और कॉपी करने के बाद सपोज फॉर एग्जांपल आई एम सेंडिंग इट टू योर गूगल ग्रुप, सॉरी योर व्हाट्सएप ग्रुप. आप लोगों को व्हाट्सएप पे ये लिंक आया होगा, आप इसको क्लिक करके इसको देख सकते हैं. यस मैम, आ गया, आया है. कोई नहीं, एक इंटरेस्टिंग सी चीज करवाते हैं आप लोगों से अभी नहीं, थोड़ी देर के बाद. आप लोगों के लिए एक टास्क है, यू पीपल हैव टू मेक अ गूगल फॉर्म. You have to mention your name over here, your name, your roll number. एक form बनाए जिसमें initially आप इसमें ये रखें, कुछ columns रखें, जैसे name हमने रखा है, mobile number रखा है, आप roll number रख सकते हैं, class रख सकते हैं. हर कोई बच्चा 10 items का एक form बनाएगा, 10 questions होंगे, और 10 questions में आप कोशिश कीजिए कि जितने ज़्यादा ये वाले icons आप use कर सकते हो उसको
इनकॉर्पोरेट करिए, सेक्शन भी अलग हो, वीडियोस भी कुछ इंसर्ट कीजिए, कुछ इमेज इंसर्ट करके उससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछिए, और इंपोर्ट भी अभी आप इंपोर्ट तो नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपका पहला फॉर्म होगा वो आपकी मेल आईडी से, आपके गूगल अकाउंट से, एंड यू कैन ऐड क्वेश्चंस टू इट. सो इसके बेसिस पे आप ये कह सकते हैं कि आपको एक फॉर्म जनरेट करना है जो आपकी जो न्यू गूगल क्लासरूम है, जो आज आपको लिंक शेयर किया है जिस क्लासरूम को, उसमें ऐड होके उस पर सबमिट करते हैं सब लोग, सो दैट हम लोग उसको वहां से चेकआउट कर सके. ठीक है, इज इट क्लियर? यस मैम. ओके मैम. और ये आप, हाँ रिस्पॉन्स आ गया, देखिए आप हमारी विंडो पे क्लिक कर गया रिस्पॉन्स वन. अब हम इंडिविजुअल का नाम भी देख सकते हैं. अब्दुल हन्ना ने रिस्पॉन्ड किया है, नंबर अपना ये डाला है, पहला सवाल सही, दूसरा सवाल सही, तीसरा सवाल सही, चौथा सही, पांचवा सही, और उसके बाद तो हमने क्वेश्चन ही नहीं बनाया था. ठीक है, सारे सवाल सही, टोटल पॉइंट्स 5. ठीक, अब हम इसको स्प्रेडशीट पे देख सकते हैं. अब हम चाहें तो क्रिएट नई स्प्रेडशीट हमने क्रिएट की है, एंड देखिए अब देखा आपको किस टाइम पे अब्दुल हन्नान ने किया है. स्कोर 5 में से 5 नंबर आए, नेम ऑफ द रिस्पोंडेंट क्या है अब्दुल हन्नान, मोबाइल नंबर ये, क्वेश्चन वाइज ट्रू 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 ऑल ऑफ दिस ऑप्शन वन. ठीक, आपने देखा अपने आप ही ऑटोमेटिकली स्प्रेडशीट जनरेट हो जाएगी. इजी है? यस मैम. यस मैम. यस मैम. तो आप इसको एक बार ट्राई कीजिए, और सबको सबमिट करना है. अभी आपके पास आज का और कल का दिन है, मंडे से पहले सबमिट कर दीजिएगा एक एक गूगल फॉर्म बना के सभी लोग. सो हेयर आई वुड लाइक टू एंड टुडे सेशन, एंड इंशाल्लाह वी विल डिस्कस अदर गूगल टूल्स इन अवर नेक्स्ट कमिंग सेशंस. फॉर एग्जांपल गूगल डॉक्स और गूगल स्लाइड्स को आपको नेक्स्ट कमिंग शेयर्स में सेशंस में शेयर करेंगे, उस पर डिस्कस करेंगे बाद में. अभी यू कैन, यू हैव टू मेक अ गूगल फॉर्म एंड यू हैव टू पोस्ट इट ऑन योर गूगल क्लासरूम. आप गूगल क्लासरूम पर असाइन करेंगी ना? गूगल क्लासरूम पे हम अभी असाइन कर देते हैं उस नए वाले ग्रुप पे. ठीक है, आप नए वाले क्लासरूम पे ऐड हो जाए. यस मैम. ओके, सो थैंक्स टू ऑल ऑफ यू फॉर लिसनिंग, एंड आई होप दैट यू पीपल विल बी फाइंडिंग इट वेरी फ्रूटफुल इन योर अपकमिंग डेज, और आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा इस पे काम करने में, और बहुत मज़ा भी आएगा इंशाल्लाह, और बहुत आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगा ये. ओके देन, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़.